गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल सूर्य PS4 गेमर। और आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ पोर्ट्रॉनिक्स का साउंड ड्रम। तो आप ये देख सकते हैं और इसकी अनबॉक्सिंग मैं अब आपको दिखाता हूँ नेक्स्ट। तो दोस्तों, आपके सामने है ये पोर्ट्रॉनिक्स का साउंड ड्रम जिसकी अनबॉक्सिंग अब मैं करने जा रहा हूँ। सबसे पहले तो मैं आपको दिखाता हूँ ये पोर्ट्रॉनिक्स का इनोवेटिव डिजिटल पोर्टेबल साउंड ड्रम है, जो पोर्टेबल वायरलेस स्पीकर विद FM है। इसकी ऑडियो पावर हाउस इसका नाम दिया गया है। और इसमें फंक्शंस में आपको दिखाता हूँ। पहला वायरलेस है, यानी ब्लूटूथ से चला सकते हैं। दूसरा पेन ड्राइव का ऑप्शन दिया हुआ है। फिर रेडियो FM है। इसका प्लेबैक टाइम है 6 to 7 आवर। बिल्ट इन माइक है, इससे आप अपने फ़ोन से भी बात कर सकते हैं। पावरफुल बेस है, क्लियर वॉइस है। बेस इसकी क्वालिटी अच्छा है क्योंकि एक्स्ट्रा बेस दिया हुआ है। 3.5 mm का जैक्स लग सकता है, ठीक है, ऑक्स पोर्ट के लिए। और बाकी वाटर एंड डस्ट रेजिस्टेंट है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे क्या दिया हुआ है कि यहाँ पे जब आप स्पीकर में LED इंडिकेटर है, पावर ऑन करने पे अलग अलग पोर्ट पे जानकारी देगा हमें। उसके बाद USB पोर्ट है पेन ड्राइव लगाने के लिए। इसके बाद ऑक्स पोर्ट है जिससे आप अपने फ़ोन से कनेक्ट कर सकते हैं केबल से। उसके बाद चार्जिंग पोर्ट है, जो कि नॉर्मल चार्जर आपका माइक्रो USB लग जाएगा और इसलिए चार्ज हो जाएगा। इधर देखते हैं स्पेसिफिकेशन में क्या दिया है। वायरलेस वर्जन 4.2 वर्जन है, यानी ब्लूटूथ 4.2 दिया हुआ है। इम्पीडेंस 3 ओमेगा का दिया हुआ है। आउटपुट 10 वॉट का है, ठीक है। वोल्टेज DC 5 वोल्ट जाएगा। ऑक्स इन 3.5 mm का जैक है। बिल्ट इन बैटरी 1800 mAh की है। और सपोर्ट A2 DP एंड AV-RCP, ये मेरे को नहीं पता। और फ्रीक्वेंसी रेंज जो आपको दी गई है FM की, वो 240 to 2480 मेगाहर्ट्ज़, ठीक है। बाकी प्रिंट प्राइस आप देख सकते होंगे यहाँ पे कि प्रिंट प्राइस दिया हुआ है 2999। यहाँ पे आप देख सकते हैं 2999 दिया हुआ है। और ये ब्लैक कलर में है, लेकिन ये और 1 ईयर की वारंटी के साथ आता है। और मुझे ये अमेज़ॉन पे 1750 रुपीज़ का पड़ा है दोस्तों। तो चलिए इसको ओपन करते हैं। वैसे मैंने पहले ओपन कर लिया था एक बारी चेक करने के लिए, क्योंकि मैं कोई भी अमेज़ॉन से सामान मंगवाता हूँ तो मैं उसको चेक ज़रूर कर लेता हूँ। और सबसे पहले हमें देखने को मिलता है कि एक इसमें USB पोर्ट दिया हुआ है, केबल दी हुई है, जो कि इसमें लग जाएगी, चार्ज करने के लिए काम आएगा। और इसको आप अपने नॉर्मल किसी भी चार्जिंग अडेप्टर से अटैच कर सकते हैं। उसके बाद यूज़र मैनुअल दिया हुआ है, जो कि कोई काम का नहीं है। साइड हटाते हैं। फिर यहाँ पे साउंड ड्रम का पिक बना हुआ है, इसको हम खोलते हैं। और ये खुल गया दोस्तों। उसके बाद हम मेन चीज़ निकालते हैं इसमें से। बाकी बैग में कुछ नहीं है, इसको खोलते हैं। और आप देख सकते हैं कि इसकी क्वालिटी कितनी अच्छी है। एकदम रफ, मतलब रगेड स्टाइल है। ये देखिए, आगे आपको प्लस, ये पावर ऑन का बटन है, ये प्लस हो गया वॉल्यूम बढ़ाने के लिए, प्ले का बटन हो गया, और ये वॉल्यूम कम करने के लिए हो गया, ठीक है। इसी से आप अपना चेंज करेंगे ब्लूटूथ और FM मोड को। बाकी ये बेस के लिए ये बहुत अच्छा बेस है। और उसके बाद यहाँ पे जैसे मैंने बताया था कि LED इंडिकेटर मिलेगा, USB पोर्ट मिलेगा, फिर आपको ऑक्स का पोर्ट, और यहाँ पे आपको चार्ज करने का, ठीक है। ये ऐसे बंद हो जाता है। बहुत प्रीमियम क्वालिटी है। नीचे में हमें सिर्फ लिखा हुआ है पोर्ट्रॉनिक्स का मॉडल साउंड ड्रम। इनपुट दिया हुआ है, पावर रेटिंग दी हुई है, फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स दिया हुआ है, और मैक्सिमम नॉइज़ रेशियो ग्रेटर देन और इक्वल टू 70 dB दिया हुआ है, ठीक है। तो जल्दी से इसको पावर ऑन करते हैं। पावर ऑन हो चुका है। ब्लूटूथ मोड पे है ये अभी। इसको वॉल्यूम में फुल कर देता हूँ और इसको मैं अपने फ़ोन से कनेक्ट करता हूँ दोस्तों। मैं फ़ोन से कनेक्ट कर रहा हूँ। ये साउंड ड्रम आ गया, कनेक्टिंग के ऑप्शन, डिवाइस पेयर्ड हो गया। तो मैं दोस्तों दिखाता हूँ आपको। ये म्यूज़िक मैं प्ले कर रहा हूँ, ये फुल साउंड है।
तो दोस्तों आपने देख लिया है इसकी अनबॉक्सिंग, और कैसा लगा कमेंट सेक्शन में बताइए, और डोंट फॉरगेट टू हिट द लाइक बटन, सब्सक्राइब माय चैनल एंड शेयर दिस वीडियो। एडियोस।